Good afternoon, students. Today I have come with my second video of this fourth chapter of macroeconomics of class 12 economics of CBSE, and name of this chapter is government budget and the economy. In this video I am going to explain the fourth topic of this chapter, which is objectives of government budget. And first three topics of this chapter: meaning of government budget, features of government budget, and structure and components of government budget. These three topics have already been explained in the first video of this chapter. So if you want to understand the first three topics of this chapter, you will have to see my first video of this chapter. In this video, I'm going to explain the objectives of government budget in detail. So this is our today's topic, that is objective of government budget. Means in this topic, we are going to study this thing, that why government of India prepares and presents its budget every year. What are the objectives which government of India wants to achieve with the help of this government budget? Means every year government of India, हमको पता है government of India अपना budget present करती है, तो government of India अपना budget present किन objectives के लिए करती है, कौन से goals achieve करने के लिए करती है? So these objectives are reallocation of resource, second redistribution of income and wealth, next economic stability, next economic growth, and last one is management of public sector enterprises. So first of all, I'm going to start with the reallocation of resource. So first of all, we'll try to understand the meaning of reallocation of resource. And reallocation of resource means shifting of resources from one project to other project. Ek project se ya ek industry se dusri industry ki taraf resources ko shift karna, ek industry se nikal ke dusri industry mein lagana hi hota hai, reallocation of resource. इसको एक एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं. सपोज ए इज एन इंडस्ट्री, और ए इंडस्ट्री में हार्मफुल प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन होता है. तो यदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अलाउज इंडस्ट्री ए टू कंटिन्यू एंड प्रोड्यूस द हार्मफुल प्रोडक्ट्स, द सोशल वेलफेयर ऑफ इकॉनमी विल डिक्रीज, व्हिच गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वुड नॉट लाइक टू अलाउ. So, because we know that the main goal of government of India is social welfare maximization, that is why government of India will try somehow to release the resources which are being used in the production of A, and to use these released resources from the production of product A, which is harmful, and use these released resources in the production of some other product B, suppose, which is useful. सो यदि रिसोर्सेज को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ए प्रोजेक्ट या ए प्रोडक्ट से निकाल के विच इज़ हार्मफुल बी प्रोजेक्ट या प्रोडक्ट में लगाती है विच इज़ यूज़फुल, तो कंट्री का सोशल वेलफेयर इंक्रीज होगा. और ये रिसोर्सेज की जो शिफ्टिंग ए से बी में होती है, इस शिफ्टिंग के प्रोसेस को बोलते हैं रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्स. ये कैसे होगा? सपोज ए प्रोडक्ट है या ए प्रोजेक्ट है जिसमें ए प्रोडक्ट विच इज़ हार्मफुल उसका प्रोडक्शन हो रहा है, मतलब ए प्रोजेक्ट में या ए इंडस्ट्री में जिसमें ए प्रोडक्ट का प्रोडक्शन हो रहा है, रिसोर्सेज यूज़ हो रहे हैं. रिसोर्सेज मीन्स लैंड, लेबर, कैपिटल, टेक्नोलॉजी, एंटरप्रेन्योर, रॉ मटेरियल, फ्यूल एक्सेट्रा, दीज आर नोन एज द रिसोर्सेज. इनको फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन भी बोलते हैं, क्लास 11 में पढ़ चुके हैं. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टारगेट क्या होगा? ऐसी पॉलिसी इंप्लीमेंट करना कि ए प्रोडक्ट का प्रोडक्शन लेस प्रॉफिटेबल हो जाए, या ए प्रोडक्ट का जो प्रोडक्शन जो भी एंटरप्रेन्योर या जो भी इंडिविजुअल कर रहा है उसको लॉस होने लगे. जब लॉस होगा तो ए इंडस्ट्री को वो शट डाउन कर देगा. तो ये जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन या रिसोर्सेज हैं ए इंडस्ट्री में यूटिलाइज हो रहे हैं, ये रिलीज हो जाएंगे, और इनको फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस से क्या करेगी, जो ओनर ए इंडस्ट्री का उसे परचेज करके ऑल दीज रिसोर्सेज विल बी यूटिलाइज्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन प्रोजेक्ट बी फॉर प्रोड्यूसिंग बी प्रोडक्ट विच इज़ यूजफुल. और इससे क्या होगा, इकॉनमी में हार्मफुल जो प्रोडक्ट है उसका प्रोडक्शन बंद हो जाएगा या डिक्रीज़ हो जाएगा, और यूजफुल प्रोडक्ट का प्रोडक्शन इंक्रीज़ हो जाएगा, और इस तरह से इकॉनमी में सोशल वेलफेयर इंक्रीज़ हो जाएगा, सोशल वेलफेयर को, विच इज़ अल्टीमेट गोल. तो रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्स, ये गोल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्यों चुना है, ताकि जो भी हार्मफुल प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ से रिसोर्सेज को शिफ्ट किया जा सके किन प्रोजेक्ट्स में, यूजफुल. हार्मफुल जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनसे रिसोर्सेज को शिफ्टिंग करा जा सके यूजफुल प्रोजेक्ट्स में, सो दैट सोशल वेलफेयर कैन बी
ऑफ द इकॉनमी कैन बी इंक्रीज्ड, विच इज़ द अल्टीमेट गोल. तो सोशल वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन के गोल को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बजट का ऑब्जेक्टिव बनाया है री एलोकेशन ऑफ रिसोर्स. अब री एलोकेशन ऑफ रिसोर्स क्या होता है? इट रेफर्स टू द डायरेक्शन ऑफ रिसोर्सेज फ्रॉम वन यूज़ टू अदर यूज़. एक यूज़ से दूसरे यूज़ में रिसोर्सेज को हम जब डायरेक्ट करते हैं तो इसे बोलते हैं री एलोकेशन ऑफ रिसोर्स, जिसको अभी मैंने आपको बताया भी. टू अचीव द गोल ऑफ सोशल वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टेक्स सम डिसीजंस टू री एलोकेट द रिसोर्सेज फ्रॉम हार्मफुल प्रोजेक्ट्स टू यूजफुल प्रोजेक्ट्स. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सोशल वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन के गोल को अचीव करने के लिए ऐसे स्टेप्स लेती है ताकि रिसोर्सेज का री एलोकेशन हो जाए, कहाँ से? हार्मफुल प्रोजेक्ट्स से री एलोकेट हो जाए, मतलब निकल जाएँ और कहाँ लग जाएँ? यूजफुल प्रोजेक्ट्स में. इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बजट में कुछ स्टेप्स लेती है, जैसे हैवी टैक्सेशन ऑफ हार्मफुल प्रोजेक्ट्स. जो हार्मफुल प्रोजेक्ट्स होते हैं उस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना टैक्स बढ़ा देती है, जैसे अल्कोहल, सिगरेट और टबैको. तो जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्सेशन इंक्रीज़ कर देती है हार्मफुल प्रोजेक्ट्स पे, तो इनके प्राइसेस क्या होते हैं? इंक्रीज़ हो जाते हैं. इसलिए इनकी डिमांड क्या हो जाती है? कम. और डिमांड कम होने से इनका प्रोडक्शन क्या होने लगता है इकॉनमी में? प्रोडक्शन डिक्रीज़ हो जाता है इकॉनमी में. दूसरी, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सोशल वेलफेयर बढ़ाने के लिए ही करना है. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्या करना है? हार्मफुल प्रोजेक्ट्स का प्रोडक्शन क्या कराना है इकॉनमी में? डिक्रीज़ कराना है. तो इस तरह से हैवी टैक्सेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इम्पोज करती है ऑन हार्मफुल प्रोजेक्ट्स थ्रू बजट. और टैक्स कंसेशन एंड सब्सिडी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स कंसेशन देती है, मतलब टैक्स डिक्रीज़ कर देती है और सब्सिडी भी प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देती है. सब्सिडी का मतलब क्या होता है? यदि किसी भी सेक्टर को जो भी इनपुट्स हैं, जो भी मटेरियल वो यूज़ कर रहा है सेक्टर, उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कम दाम पे प्रोवाइड करे, मतलब सपोज़ एक्स एक प्रोडक्ट है जिसे इंडस्ट्रियल सेक्टर में इनपुट के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है, मार्केट में इसका प्राइस 10 रुपीज़ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 10 रुपीज़ में ख़रीद रही है और इंडस्ट्री को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसे 7 रुपीज़ में प्रोवाइड कर रही है, तो 3 रुपीज़ की इसका मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या दे रही है? सब्सिडी दे रही है. तो इस तरह जब टैक्स कंसेशन और सब्सिडी मिलती है प्रोजेक्ट्स को, मतलब कौन से किसी भी प्रोजेक्ट को जब टैक्स कंसेशन और सब्सिडी मिलती है, तो इससे क्या होता है? इनपुट्स जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं वो लोअर प्राइस पे मिलते हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाता है. कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होने के कारण क्या होता है? वहाँ पे प्रॉफिट उस प्रोजेक्ट में प्रॉफिट इंक्रीज़ हो जाता है. प्रॉफिट इंक्रीज़ होने से प्रोडक्शन क्या होता है? प्रोडक्शन भी इंक्रीज़ हो जाता है. और इस तरह से यदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स कंसेशन सब्सिडी यूजफुल प्रोजेक्ट्स को देगी, तो इस तरह से यूजफुल प्रोडक्ट्स की कंट्री में प्रोडक्शन यूजफुल प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन कंट्री में इंक्रीज हो जाएगा. और इस तरह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विल एबल टू अचीव द गोल ऑफ सोशल वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन. अनदर स्टेप विच गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टेक्स फॉर सोशल वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन इज डायरेक्ट पार्टिसिपेशन इन द प्रोडक्शन ऑफ यूजफुल प्रोडक्ट्स थ्रू बजट. तो थ्रू बजट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अनाउंसेस टू एस्टैब्लिश मोर एंड मोर प्रोडक्शन यूनिट्स अंडर पब्लिक सेक्टर फॉर द प्रोडक्शन ऑफ यूजफुल प्रोडक्ट्स. तो ये 3 स्टेप्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेती है थ्रू बजट फॉर री एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज. नेक्स्ट वन इज रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ. एज वी नो दैट देर इज इनइक्वालिटी, हमारे कंट्री में इनइक्वालिटी है. किस में? ऑफ देर इज इनइक्वालिटी इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ. इनकम और वेल्थ सबकी बराबर नहीं है. कुछ लोगों के पास वेल्थ और इनकम बहुत ज़्यादा है और कुछ लोगों के पास बहुत कम है. बिकॉज ऑफ दिस देर इज इनइक्वालिटी, असमानता है किसमें? इनकम और वेल्थ में. और इफ देर इज इनइक्वालिटी इन इनकम एंड वेल्थ, सोशल वेलफेयर विल बी लो. तो सोशल वेलफेयर बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्या करना पड़ेगा? रिड्यूस करना पड़ेगा क्या? इनइक्वालिटी. सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती है? टू रिड्यूस द इनइक्वालिटीज इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रीडिस्ट्रीब्यूट द इनकम एंड वेल्थ. इनकम और वेल्थ को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रीडिस्ट्रीब्यूट करती है. इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें क्या है? इनइक्वालिटी. जो अभी डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें इनइक्वालिटी है. इस इनइक्वालिटी को रिड्यूस करने के लिए, हटाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रीडिस्ट्रीब्यूशन करती है, फिर से रीडिस्ट्रीब्यूशन करती है इनकम और वेल्थ का, ताकि इनइक्वालिटी को क्या किया जा सके? कम किया जा सके. पूरी तरह से इनइक्वालिटी को हटाया ना जा सके तो कम से कम इसे कम किया जा सके, ये गवर्नमेंट करती है. तो ये लिखा गया, थ्रू बजट गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट्स इट्स टैक्स एंड एक्सपेंडिचर पॉलिसी टू रिड्यूस द इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम एंड वेल्थ. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स और एक्सपेंडिचर की पॉलिसी इंप्लीमेंट करती है. टैक्स मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पब्लिक पे जो टैक्स लगाती है, और एक्सपेंडिचर का मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिफरेंट पॉलिसीज और प्रोग्राम्स हमारे कंट्री में इंप्लीमेंट करने के लिए जो पैसे खर्च करती है, या इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में जो पैसे खर्च करती है, उसे बोलते हैं गवर्नमेंट्स एक्सपेंडिचर. तो ये दो टूल्स हैं
जिनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यूज़ करती है थ्रू बजट टू रीडिस्ट्रीब्यूट द इनकम एंड वेल्थ, सो टू रिड्यूस द इनइक्वालिटी इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ. क्या करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इम्पोजेस मीन्स इम्पोजिशन ऑफ टैक्स ऑन रिचर सेक्शन ऑफ सोसाइटी, जो धनी लोग होते हैं उन पर टैक्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेके क्या कलेक्ट करती है? मनी. मनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हैंड्स में आ जाता है. फिर क्या करती है इस मनी को? प्रोवाइडिंग सब्सिडी टू पुअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी. इस मनी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सब्सिडी के माध्यम से किसको दे देती है? पुअर लोगों को. मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रही है? सोसाइटी में दो तरह के लोग हैं, रिच, रिच लोगों पे टैक्स लगा के मनी कलेक्ट करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और ये मनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिस्ट्रीब्यूट कर देती है किन में? पुअर लोगों में, सब्सिडी के माध्यम से. तो रिच लोगों की इनकम थोड़ी डिक्रीज हो जाती है और पुअर लोगों की इनकम थोड़ी इंक्रीज हो जाती है. तो इनइक्वालिटी यदि दूर करना है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन की, मतलब रिच और पुअर लोगों के बीच के गैप को रिड्यूस करना है, तो क्या करना पड़ेगा? रिच लोगों से इनकम लेके पुअर लोगों में उसे क्या करना पड़ेगा? डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यही काम करती है थ्रू बजट अंडर दिस ऑब्जेक्टिव, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ. सो दिस इज द सेकेंड ऑब्जेक्टिव. थर्ड ऑब्जेक्टिव इज इकोनॉमिक स्टेबिलिटी. इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का मतलब क्या होता है? वेरी सिंपल. इकोनॉमिक स्टेबिलिटी मीन्स इफ देर इज नो इन्फ्लेशन देर इज नो डिफ्लेशन, मीन्स देर इज इकोनॉमिक स्टेबिलिटी. दो प्रॉब्लम्स मैंने आपको बताया है पहले ही जब आपको पढ़ा रहा था मनी एंड बैंकिंग. इन दैट चैप्टर आई एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट्स ऑफ इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन. मैंने बताया था कि इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन क्या प्रॉब्लम्स होती हैं. यदि इन्फ्लेशन डिफ्लेशन है मतलब इकोनॉमिकली कंट्री क्या है? अनस्टेबल है. तो यदि अनस्टेबल कंट्री है तो वेलफेयर कम होगा. यदि कंट्री में वेलफेयर के लेवल को बढ़ाना है तो इकोनॉमिकली कंट्री को क्या होना पड़ेगा? स्टेबल, स्टेबिलिटी लानी पड़ेगी. स्टेबिलिटी लाने के लिए क्या करना पड़ेगा? इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को दूर करना पड़ेगा. तो यही लिखा गया, टू अचीव द टारगेट ऑफ इकोनॉमिक स्टेबिलिटी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज़ टू रिमूव द प्रॉब्लम्स ऑफ इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन. इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन की प्रॉब्लम्स को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को दूर करना होता है. तो इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसीज आर इम्प्लीमेंटेड बाई RBI, विच आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन इन द प्रीवियस चैप्टर मनी एंड बैंकिंग. अब यहाँ पे मैं ये बताने जा रहा हूँ कि इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को दूर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल RBI पे नहीं बल्कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे भी है. और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू बजट इंप्लीमेंट्स सम पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन. क्या करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया? सपोज इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन है, मैंने आपको बताया था इन्फ्लेशन का कारण क्या होता है. इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है? प्राइसेज आर वेरी हाई. प्राइसेज आर वेरी हाई क्यों? प्राइसेज कब ज़्यादा होते हैं? व्हेन डिमांड इज़ वेरी हाई. और डिमांड कब ज़्यादा होता है? व्हेन मनी सप्लाई इज़ वेरी हाई. तो इकोनॉमी मनी सप्लाई ज़्यादा है तो मनी सप्लाई को कम यदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करेगी डिमांड कम हो जाएगी. इफ़ मनी सप्लाई इज़ बीइंग रिड्यूस्ड डिमांड विल डिक्रीज प्राइसेज विल डिक्रीज एंड प्रॉब्लम ऑफ इन्फ्लेशन विल बी रिमूव्ड. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस केस में क्या करती है? टैक्स पब्लिक पे जो टैक्स होती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको क्या करती है? इंक्रीज कर देती है. जब टैक्स इंक्रीज करती है तो पब्लिक स्टार्ट पेइंग मोर एंड मोर अमाउंट ऑफ मनी टू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन फॉर्म ऑफ टैक्स. तो पब्लिक के पास मनी सप्लाई क्या हो जाती है? कम हो जाती है. इकॉनमी में पब्लिक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया व्हेन इंक्रीजेज अ टैक्स सो मोर अमाउंट ऑफ मनी इज पेड बाय पब्लिक इन फॉर्म ऑफ टैक्स टू गवर्नमेंट सो लेस अमाउंट ऑफ मनी रिमेन्स विथ पब्लिक. तो पब्लिक के पास जब मनी सप्लाई डिक्रीज हो जाती है टैक्सेशन बढ़ाने से तो डिमांड गुड्स की डिक्रीज हो जाती है तो उससे प्राइसेस गुड्स की डिक्रीज हो जाती है और इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम दूर हो जाती है. सो थ्रू बजट टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ इन्फ्लेशन इट इंक्रीजेस टैक्स. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स को क्या करती है? इंक्रीज कर देती है. दूसरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया काम क्या करती है? इन्फ्लेशन में प्रॉब्लम क्या होती है हमको पता है. इन्फ्लेशन में प्राइस इज़ वेरी हाई क्योंकि डिमांड इज़ वेरी हाई. तो डिमांड का मतलब क्या होता है? परचेजिंग. परचेजिंग कौन करते हैं? पब्लिक भी करती है गवर्नमेंट भी करती है. तो गवर्नमेंट अपनी परचेजिंग को डिक्रीज कर देती है. कैसे? बाय रिड्यूसिंग इट्स एक्सपेंडिचर. मैंने बताया था ना गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर का मतलब गवर्नमेंट ऑल्सो परचेजेज वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज एंड प्रोवाइड इट्स टू पुअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी. एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया परचेजेज वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर ऑल्सो. सो इफ देयर इज इन्फ्लेशन टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ इन्फ्लेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिड्यूसेज इट्स एक्सपेंडिचर. टैक्स बढ़ाती है और साथ ही साथ गवर्नमेंट अपना एक्सपेंडिचर कम कर देती है. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जब अपना एक्सपेंडिचर कम करती है तो इकॉनमी में ओवरऑल डिमांड क्या होती है गुड्स की? कम हो जाती है. क्योंकि जब मोर एक्सपेंडिचर मोर डिमांड लेस एक्सपेंडिचर लेस डिमांड तो कंट्री में जो टोटल डिमांड होती है वो दो लोगों द्वारा करी जाती है, एक पब्लिक और दूसरी गवर्नमेंट. तो पब्लिक की डिमांड को तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिड्यूस कर दिया बाई इंक्रीजिंग द टैक्स.
क्योंकि गवर्नमेंट अभी ने टैक्स इंक्रीज कर दिया तो पब्लिक के पास मनी सप्लाई कम हो गई, तो पब्लिक ने डिमांड कम कर दिया, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने खुद की डिमांड भी जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स परचेजिंग कर रही हैं या गवर्नमेंट परचेजिंग कर रही है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपना एक्सपेंडिचर रिड्यूस कर दिया, तो ओवरऑल डिमांड कम, प्राइसेस कम और इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम सॉल्व। सो इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थ्रू बजट टेक्स टू स्टेप्स। फर्स्ट, इंक्रीज इन टैक्स एंड रिडक्शन इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। लाइकवाइज टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ डिफ्लेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिक्रीजेज द टैक्स, क्योंकि डिफ्लेशन में प्रॉब्लम क्या होती है, डिफ्लेशन में प्राइसेस आर वेरी लो। व्हाई प्राइसेस आर वेरी लो? बिकॉज डिमांड इज वेरी लो। व्हाई? बिकॉज मनी सप्लाई इज वेरी लो। तो इस केस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स को क्या करती है, रिड्यूस कर देती है, तो पब्लिक हैज़ टू पे नाउ लेस अमाउंट ऑफ मनी टू गवर्नमेंट इन फॉर्म ऑफ टैक्स, सो मोर अमाउंट ऑफ मनी रिमेन्स विद पब्लिक। तो पब्लिक के पास ज़्यादा पैसा बचता है, मतलब मनी सप्लाई पब्लिक के पास ज़्यादा हो जाती है, तो डिमांड गुड्स एंड सर्विसेज की इंक्रीज हो जाती है, प्राइसेज इंक्रीज, प्रॉब्लम ऑफ डिफ्लेशन इज सॉल्व। एट द सेम टाइम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंक्रीजेज इट्स एक्सपेंडिचर, मीन्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टार्ट्स स्पेंडिंग मोर, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपनी पब्लिक सेक्टर की डिमांड भी क्या करती है, बढ़ा देती है, मतलब पब्लिक सेक्टर यूनिट्स आर डायरेक्टेड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू परचेज मोर, सो डिमांड बोथ बाय प्राइवेट सेक्टर एज वेल एज पब्लिक सेक्टर इंक्रीज्ड, एंड दैट इज व्हाई प्राइसेस स्टार्ट इंक्रीजिंग एंड प्रॉब्लम ऑफ डिफ्लेशन इज सॉल्व। तो इस तरह से इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए थ्रू बजट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंक्रीजेज टैक्स एंड रिड्यूसेज इट्स एक्सपेंडिचर, and to solve the problem of deflation it decreases tax and increases its expenditure. Next target of government's budget is economic growth. As we know that economic growth means growth of GDP, so if economic growth is increasing, GDP will increase, production of goods and services will increase, national income will increase, so there will be improvement in living standard and there will be improvement in the level of social welfare. तो social welfare के target को achieve करने के लिए economic growth के target को भी achieve करना पड़ेगा. That is why government of India has selected economic growth as an objective of government budget, because economic growth helps government of India in achieving its ultimate target of social welfare. तो government of India क्या करती है, to achieve the target of economic growth various decisions are taken by government of India in budget. इकोनॉमिक ग्रोथ के टारगेट को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बजट में बहुत सारे डिसीजंस लेती है, लाइक टैक्स कंसेशन टू प्रोडक्शन एक्टिविटीज़। प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स कंसेशन देती है, तो प्रोडक्शन यूनिट्स जो फैक्ट्रीज ऑफ प्रोडक्शन यूज़ करते हैं उनके प्राइसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स कम लगाती है, तो जो भी इनपुट्स परचेज करने प्रोडक्शन यूनिट्स जाती हैं उनके प्राइसेस अब वो सस्ते मिलने लगते हैं टैक्स, क्योंकि उन पर कम लगता है, तो उनके प्राइसेस कम हो जाते हैं, तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाता है, और हम 11 में पढ़े हैं प्रॉफिट इक्वल्स टू TR माइनस TC, तो यहाँ पे टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिड्यूस हो जाता है, क्योंकि फैक्ट्रीज ऑफ प्रोडक्शन के प्राइसेस कम, क्योंकि टैक्स कंसेशन दिया गया, इस तरह से प्रॉफिट बढ़ता है, प्रॉफिट बढ़ने से प्रोडक्शन बढ़ने लगता है इकोनॉमी में, प्रोडक्शन बढ़ता है तो इकोनॉमिक ग्रोथ भी ज़्यादा होता है। सेकेंड, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस, मीन्स मोर अदर प्रोडक्शन यूनिट्स, मोर विल बी द प्रोडक्शन इन द इकॉनमी। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती है, टैक्स कंसेशन देके प्राइवेट सेक्टर को मोटिवेट करती है, जब टैक्स कंसेशन देती है तो प्रॉफिट इंक्रीज होता है, और प्रॉफिट किसको इंकरेज करता है, प्राइवेट सेक्टर को, तो प्रॉफिट अट्रैक्ट करता है मोर एंड मोर प्राइवेट इन्वेस्टर्स। तो इस तरह से प्राइवेट इन्वेस्टर्स को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मोर एंड मोर प्राइवेट इन्वेस्टर्स आर मोटिवेटेड बाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू पार्टिसिपेट इन प्रोडक्शन एक्टिविटीज़, एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एट द सेम टाइम डिसाइड्स टू इम्प्लीमेंट टू सेटअप मोर एंड मोर पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस, सो दैट ओवरऑल प्रोडक्शन लेवल इन इकॉनमी कैन बी इंक्रीज्ड, एंड बिकॉज ऑफ दिस GDP ऑफ इकॉनमी विल इंक्रीज एंड अल्टीमेटली हायर लेवल ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ will be achieved in the economy. And development of infrastructure, at the same time government of India announces various policies and programs through budget to develop the infrastructure, because better is the infrastructure, more will be investment, more will be GDP, and more will be national income, and there will be improvement in living standard, and because of this ultimate goal of social welfare will possible to be achieved by government of India. And last objective of government budget is the management of public sector enterprises. To achieve the goal of economic growth and social welfare, as we know that all the public sector units work only to achieve the target of social welfare.
means the main goal of private sector is to achieve the profit, to gain to achieve the target of profit maximization, or to get more and more profit. But the main goal of public sector units, or public sector enterprises, is to achieve the goal of social welfare. To achieve the goal of social welfare, government of India will have to manage public sector enterprises. That is why through budget, to achieve the goal of economic growth and social welfare maximization, government of India takes various decisions to manage the public sector enterprises. Budget mein government of India public sector enterprises को अच्छी तरह से मैनेजमेंट करा जा सके. जब पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को मैनेज करा जाएगा तो कंट्री का जीडीपी बढ़ेगा. जीडीपी बढ़ने से अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, इकोनॉमिक ग्रोथ का गोल अचीव होगा. और साथ ही साथ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस सोशल वेलफेयर मैक्सिमाइजेशन के लिए काम करेंगे, तो ये दोनों गोल एक साथ अचीव हो जाएंगे. और इस तरह से अल्टीमेट गोल ऑफ सोशल वेलफेयर विल पॉसिबल टू बी अचीव बाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. सो दीज आर द मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ गवर्नमेंट बजट. सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे. थैंक यू.